दोस्तों, आज यहाँ पर कैट की ग्रूमिंग हो रही है। पहले इसकी हेयर कटिंग हो रही है। ये आए हुए हैं मिस्टर राजकुमार। कस्टमर की डिपेंडेंसी पे हम इसकी कटिंग कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू। आफ्टर डेट इसे वॉश करेंगे। आगे ले चलते हैं, आपको दिखाते हैं। स्टार्ट करेंगे। इसकी हड्डी वड्डी मिली क्या नीचे से? कितने दिन में ग्रोथ कर रहे हैं मालूम? बाल कितने आएंगे इसके? बाल आ जाएंगे महीने में। 1 महीने में आ जाएंगे। Happy customer. Going to bye bye.